तोरा हमें बार बार समझे छियो कि कोनो नया गाँव में भोज खेलते दिन है चल है बता लौड़ा रात हो गए हमरा भूत हो डर लागे लगले भूत होबे छे। अरे हमरा घाटो पर विश्वास नहीं छे कि भूत बता लोगे छे। तो चल ना चुपचाप या आवे छे भूत ना। अरे यार तो काम का टेंशन लिए छे। तो चल चुपचाप। ए रुक रुक चल एक रात पूछे छियो भूत होबे छे कि नहीं। चल तो रोया जी यकीन दिले दी छे भूत होबे छे ना। चल चल। अच्छा भाई जी यहाँ भूत रहे छे की नहीं भाई जी यहाँ भूत उत कहाँ पैते देख ले तोरा कहलियो न कि भूत बतालने होबे छे। हमार निक तो मरलो 10 साल हो मरलो 10 साल हो गए। अरे साला ई कने रे गेले बे छोटवा बारी देखे छी। भाग भाग देखे भाग तोरा माय का चूत है बता बुढ़े गांव मारिल का तो कले भूत तूत ने आवे चला ओड़ा। अरे बुढ़ चूत दिसा भूत देख लिया आगे बे चल बुढ़ के नहीं जाना।